अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे आप सब? उम्मीद रखता हूँ सब ठीक और खैरियत से होंगे। तो आज का हमारा न्यू व्लॉग, हम जा रहे हैं कहीं पे, सोचे व्लॉग बनाते हैं। तो आप लोगों के साथ ये जगह भी शेयर करूँगा क्योंकि मैं अपने घर से बहुत दूर आ चुका हूँ। तो आपको हमारा घर यहाँ से दिखाता हूँ। यहाँ से नहीं दिख रहा हूँ, सामने आपको दिख रहा होगा, वहाँ पे हमारा घर है। तो हम अपने घर से बहुत दूर आ चुके हैं, लेकिन हम अभी जितने रास्ते पे हम गए हैं ना, उतना रास्ता हमें और भी यानी उतना रास्ते में हमें और भी सफ़र करना है। तो अभी आप लोगों के साथ ये जगह भी शेयर कर लूँगा। आप देख सकते हैं मेरे चारों तरफ हरियाली हरियाली है। तो अपने इस जगह को आप देख सकते हैं कितनी अच्छी जगह है, क्योंकि हमारी जगह से भी अच्छी है, क्योंकि मुझे पसंद है। आप लोगों को पता है हमारी जगह अच्छी है या ये वाली अच्छी है। तो आगे चलते हैं और आप लोगों के साथ मैं अपनी पूरी जगह शेयर करूँगा और व्लॉग भी थोड़ा सा छोटा बनाऊँगा, क्योंकि हम कहीं जा रहे हैं ना, तो मुझे शर्म आती है लोगों के सामने व्लॉग बनाने में। तो आप भी हमारे साथ चलिए। तो अभी ना हमने 1 घंटे का सफ़र हमने तय कर लिया होगा, क्योंकि मैं बहुत दूर चुका हूँ वहाँ से। आप देख सकते हैं यहाँ पे भी चारों तरफ दरख्त ही दरख्त है। तो अब्बू लोग ना आगे निकल चुके हैं और मैं एक जगह पे खड़ा हूँ, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा थक गई हूँ। तो इसलिए थोड़ा सा मैं यहाँ पे रुकूँगा, फिर उसके पीछे जाऊँगा। तो आप लोगों के साथ भी और जगह शेयर करूँगा। तो इसलिए हमारे व्लॉग एंड तक देखें और एंड मिस मत करना, ठीक है? मैं आपको एक ऐसी जगह दिखाऊँगा जो कि पाकिस्तान की नहीं है, उसको ये जगह दिखाऊंगा, क्योंकि बहुत अच्छी जगह है और बाहरी लोग इस जगह के लिए इस जगह के बहुत ख्वाहिशमंद है और ये जगह देखना चाहते हैं। तो आपको भी मैं आज अपने व्लॉग में वो जगह दिखाऊंगा। अगर आपने देखी है तो कमेंट करके पहले से बताओ, क्योंकि मैं आपको पाकिस्तान में एक ऐसी जगह दिखाऊंगा, पाकिस्तान में नहीं, यानी इतना मैं आपको नज़दीक लेता हूँ कि यार अभी से बताऊंगा ना तो फिर आप लोगों को दिखाने का क्या फ़ायदा हो जाएगा। लेकिन हाँ, मैं जल्दी दिखाऊंगा, क्योंकि आप लोगों ने बस सिर्फ मेरे व्लॉग पूरा देखना है। अगर आप लोगों का दिल व्लॉग देखने को नहीं कर रहा है, तो आप व्लॉग को आगे कर सकते हैं, इसको स्किप कर सकते हैं इस जगह को। तो आगे जाइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है? और जगह हमारे साथ देखिए। तो अभी हम ना बहुत दूर आ चुके हैं, अपने घर से बहुत दूर। यहाँ से ना हमारा ना घर दिखता है ना हमारी ज़मीन दिखती है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे नीचे पे ना एक दरिया है, दरिया नहीं, ऐसे ही यानी पानी का एक नहर है, बहता रहता है, छोटा सा दरिया बोलते हैं उसको हम। तो छोटा सा, पहले उसमें पानी बहुत ज़्यादा था, लेकिन बहुत ज़्यादा गर्मी होने की वजह से ना सूखा पड़ गया, तो इसलिए वहाँ पे अभी पानी नहीं है। तो मैं आप लोगों को पास से भी दिखाऊंगा, क्योंकि हम उसी के रास्ते से जाने वाले थे और देखे हैं, क्योंकि अभी 2 दिन पहले हमारे यहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश हुई थी। तो क्या पता उसकी वजह से थोड़ा सा पानी ज़्यादा हो गया हो, लेकिन मैंने जब ऊपर से देखा ना तो पानी बहुत ज़्यादा कम था। तो ओके, वहाँ तक हम लोग थे। तो अभी हम एक कब्रिस्तान में मौजूद है, डरो मत भाई। यहाँ से एक रास्ता जो तय हो जाता है, तो हम इसी रास्ते से जा रहे हैं। इसी कब्रिस्तान से होते एक रास्ता जाता है, तो हम इस कब्रिस्तान से होते अभी जाएंगे और आप लोगों को दरिया भी दिखाऊंगा जो मैंने आपको बताया था। चलो आपको नज़दीक से दिखाऊंगा। तो अभी हम उसके पास पहुँचने वाले हैं, वो बहुत नज़दीक है। तो अब वो लोग बहुत आगे निकल चुके हैं, मुझे उन लोगों को पहुँचाना है, तो जल्दी से जाते हैं। तो हम नहर के पास पहुंच चुके हैं। ये देखिए, इसमें 2 दिन पहले ना बहुत ज़्यादा पानी था और अभी इसमें ना बहुत कम हो चुका है। मैं पैर धोने हैं यहाँ पे, पैर मेरे बहुत गंदे हो चुके हैं, तो पैर धोते हैं अपने और ऊपर चलेंगे, फिर गाड़ी में जाएंगे यहाँ से। तो अभी ना हम मेन रोड पहुँच चुके हैं, यहाँ पे भी गाड़ी का वेट करेंगे, फिर गाड़ी आ जाए फिर उसमें चलेंगे। आप लोगों को रास्ते का व्यू देख। तो अभी ना हम मेन रोड पे आ चुके हैं, आप देख सकते हैं हमारा मेन रोड है। तो अभी हम चलेंगे, मैं आपको जगह भी दिखाऊंगा, थोड़ी सी दूर है, तो वहाँ पे पहुँचने में हमें थोड़ा सा टाइम तो लगेगा। तो आप हमारे साथ चलिए। फाइनली हम जहाँ जाना चाहते हैं वहाँ हम पहुँच चुके हैं। तो आज का हमारा व्लॉग यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक अपना ख्याल रखें, हमें भी दुआ में रखें। ओके, अल्लाह हाफिज़।